हेलो वीवर्स, आज का जो हमारा टॉपिक है वो है कफ सिरप। जिस कफ सिरप के बारे में हम आपको बताना चाहते हैं उसकी तरफ हम अब चलते। यह है जिस कफ सिरप के बारे में बात करना चाह रहे थे वो है कफ सिरप मैग्नेटस टी। मैग्नेटस टी कफ सिरप पे सबसे ऊपर लिखा हुआ रहता है कि एंटी एलर्जिक। ये ड्रग क्या करती है, एंटी एलर्जिक में काम करती है और एंटी टस्सिव यानी कि क्या करती है, ये कफ सिरप ड्राई कफ के लिए यूज़ की जाती है। इसके अंदर क्या होता है, कोडीन फॉस्फेट होता है, ट्राइप्रोलिडीन होता है। ये कफ सिरप जैसे कि यहाँ पे नीचे लिखा हुआ है फॉर ड्राई कफ ओनली, यानी कि इस कफ सिरप को ड्राई कफ यानी कि धसके के लिए यूज़ किया जाता है। और इस पे लिखा हुआ है शुगर फ्री कफ, यानी कि जो पेशेंट डायबिटिक है या शुगर से ग्रसित है वे पेशेंट इसका यूज़ कर सकते हैं। ये कफ सिरप मैग्नेट कंपनी का है जो हमारी मैनकाइंड का ही एक ब्रांड है। फिर दूसरी बात हम ये देखते हैं कि इसमें हर एक 5 ml के अंदर कोडीन 10 mg होता है और ट्राइप्रोलिडीन जो इसमें होता है 1.25 mg होता है, यानी कि हर एक 5 ml के अंदर हमको ये दोनों चीज़ 10 और 1.25 की मिकदार में मिलते हैं। फिर इसमें नीचे लिखा है स्टोरेज इन ड्राई प्लेस, यानी कि इसे हम जो स्टोर करके रखना है इस सिरप को हमें ड्राई प्लेस के अंदर रखना है। टेम्परेचर नो 30 यानी कि 30 डिग्री के आसपास ही इसका टेम्परेचर रहना चाहिए जहाँ पे हम इसको रख रहे हैं इस कफ सिरप को, और ड्राई प्लेस होना चाहिए। फिर हम क्या देखते हैं, डोज डायरेक्टली बाय द फिजिशियन। हम क्या करें, जिस भी फिजिशियन ने इस ड्रग को लिखी है जितनी डोज वह बताता है उसी के अकॉर्डिंग हमें इनटेक करनी है। तो अब देख लेते हैं हम इसकी एमआरपी की तरफ। यदि हम बात करें इसकी एमआरपी की तो ये मार्केट के अंदर 133 यानी कि 133 रुपये के में मिल जाता है आपको। एक अच्छा प्रोडक्ट है और खांसी में और ओल्ड एज के पर्सन के लिए यूज़ की जाने वाली मोस्ट कॉमन और इफ़ेक्टिव मेडिसिन है। थैंक यू।